भूल कर भी न उसको भुलाना, कभी भूल कर भी न उसको भुलाना। ए दिल मेरे गाना, उस रब का शुक्राना। जय श्री कृष्ण। सभी मित्रों को YouTube व्यूअर्स को बहुत बहुत हम स्वागत करते हैं हमारी इस चैनल के ऊपर। और आज फिर हम आपके सामने एक स्वास्थ्य संबंधी एक ऐसे गुड न्यूज़ और अच्छी बातें जो लेके आए हैं, वो अवश्य ही आपके जीवन में कुछ न कुछ फायदा करेगी, कुछ न कुछ आपको आगे बढ़ाएगी। और हमारा उद्देश्य ही है कि आप सदैव के लिए स्वस्थ रहे, सदैव के लिए हेल्दी हमेशा के लिए रहे, ऐसा ही हमारा विशेष प्रयास रहता है। तो आज वीडियो शुरू करने से पहले एक सुंदर उक्ति के साथ हम वीडियो शुरू करना चाहेंगे कि समुंदर में फना होना ये तो किस्मत की निशानी है। समुंदर में फना होना ये तो किस्मत की निशानी है। दुख तो उन पर होता है जो किनारों पर ही मर जाते हैं। तो जो भी प्रयत्न नहीं करते हैं अपने जीवन में बेहतर जीने के लिए, संपूर्ण स्वस्थ जीने के लिए, और डर डर कर जी रहे हैं, मर मर कर जी रहे हैं, दवाइयाँ खाकर जी रहे हैं और कुछ प्रयास ही नहीं कर रहे हैं, अपना आत्मविश्वास या जज्बा जो नहीं, इसमें हिम्मत नहीं दिखा पा रहे हैं, उसके लिए विशेष ये मोटिवेशन वीडियो जरूर रहेगा। आज हमारे साथ जो भाई जुड़े हैं वो दीव के रहने वाले हैं और वो खुद, उनकी एज जो है वो उनके मुख से ही हम सुनना चाहेंगे। उनका नाम क्या है, उनकी एज क्या है, उनके मोबाइल नंबर और इस एनडीएस प्रथा से वो कैसे लाभान्वित हुए हैं, किस प्रकार की उनकी एनडीएस की यात्रा रही है, वो हम जानना चाहेंगे। तो भाई जी, आपका पूरा नाम आप बताएंगे और आपका रहने का स्थान और मोबाइल नंबर। मेरा नाम जयंतीलाल रटीलाल चौहान है। मैं दीव घोघला का रहवासी हूँ। मेरी उम्र 65 साल से और मैं 19/2/2023 को एनडीएस में आया और 3.25 महीना हो गया। मेरे को कफ का तकलीफ था, सूजन का तकलीफ था, बीपी का तकलीफ था, और वो सब पूरा अच्छा हो गया। और उसके साथ साथ जो वजन है वो भी 17 किलो कम हो गया और बहुत बढ़िया सिस्टम से अच्छा हो गया। जी जी। तो आप जो जनरली जो बुजुर्ग लोग होते हैं वो जीवन की इस शाम को आते आते शरीर और मन से भी बीमार हो जाते हैं। तो हमारे साथ जो भी एनडीएस में जो भी बुजुर्ग लोग भी जुड़े हैं, तो हम उनको बुजुर्ग तो नहीं कहना चाहेंगे, क्योंकि एनडीएस से फिर से एक नव यौवन और जो ये ऊर्जा है वो हाँ वो आती है और इम्यूनिटी जो हमारी है वो इम्यूनिटी लेवल भी बढ़ जाता है। तो ऐसे हजारों लाखों नहीं करोड़ों लोग हैं जो इस प्रयोग से लाभान्वित हुए हैं। खास करके आपने सुना कि उनको कफ प्रॉब्लम या बीपी प्रॉब्लम और सूजन, हाँ, खुजली आना, तो ये सब जी। तो ये जब एनडीएस नहीं करते थे उनके पहले कुछ ना कुछ दवाइयां भी खाई होगी। पेट में दर्द था, जुलाब हो जाता था, ये सब बीमारी इसकी वजह से निकल गई है। बरोबर है। कुछ भी नहीं हो रहा जी। और आप एनडीएस की इस डिटेल्स जो हैं, उनकी नॉलेज, उनसे तो पहले ही आप लाभान्वित हुए 10 महीना पहले से आपको मिलना चाहता था लेकिन मिल नहीं पाया। जिस लड़के का एनडीएस का वीडियो है, इसके ऊपर से मैं निशा बेन को जामनगर में मिलने गए तो वहां से ज्वाइन किया। बरोबर है, बहुत बढ़िया। तो पूरे भारत में सभी एनडीएस के जो भी प्रचारक हैं बहुत बढ़िया और उच्च कार्य कर रहे हैं। पोरबंदर में हमारी टीम जैसे वर्क कर रही है, वैसे जामनगर में भी बहन जी हैं, निशा बहन करके। तो फिर अहमदाबाद में भी काफी सारे लोग अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं। पटेल है, हाँ जी, पास भी बहुत लेना है जो आपके पास नहीं है। जी 16 तारीख को मैं जाऊंगा अहमदाबाद सत्संग में।
बराबर है। राजकोट हैं तो सारे प्रांतों में सभी लोग अपने अपने हिसाब से एक समाज को स्वस्थ बनाने के लिए कार्य कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि सभी लोगों के पास कुछ न कुछ नया जानने को मिलता है और हमारे जीवन को बेहतर से बेहतर बनाते हैं। और आज उनके साथ उनके पुत्र शन भी हमारे साथ आए हैं यहाँ ऑफिस में मिलने के लिए, जो खुद एजुकेशन फील्ड से आप जुड़े हुए हैं। भाई श्री, आपका नाम बताएंगे दर्शकों को? मेरा नाम आसिफ जे चौहान है। हाँ जी। मैं अभी गवर्नमेंट स्कूल में प्रिंसिपल। अच्छा, तो जो खुद ही इस शिक्षण प्रथा के साथ जुड़े हुए हैं, बच्चों को और समाज को स्वस्थ बनाने की जो जिम्मेवारी है शिक्षकों के हाथों में, प्रिंसिपल्स के हाथों में, तो उनके बारे में उनके फादर को जो परिणाम मिले हैं उनसे वो काफ़ी इम्प्रेस्ड हुए हैं कि नहीं, एनडीएस रियली वर्क्स, अच्छे तरीके से काम करती है। और खुद भी एक एजुकेशन के साथ जुड़े हैं तो एक चिंतनशील व्यक्ति हैं और खुद ने भी अपने डाइट को कंट्रोल करके आपने कितना वेट लॉस किया है? मैंने 16 किलो वेट लॉस किया। बराबर है। तो ये भी एक अपने आप में अचीवमेंट है कि अगर शरीर ही स्वस्थ नहीं रहेगा तो हमारे लिए कोई भी चीज़ काम की, ये चाहे नौकरी है, पैसा है या कुछ भी है, हमारा परिवार है, हमें कुछ भी काम आने वाला नहीं है। तो अभी आप एनडीएस को किस एंगल से देख रहे हैं? एनडीएस के बारे में आपका ओपिनियन जो है वो सभी लोगों को शेयर कीजिए। मैंने तो अभी स्टार्ट नहीं किया है जी। फादर के हिसाब से काफी अच्छा है। बराबर है। आपके फादर में आपने बदलाव देखे हैं, आप क्या कहना चाहेंगे कि उनको जो स्वास्थ्य में कैसे लाभ मिले हैं जनरली? उनको पहले तो खुजली ज्यादा होती थी, कुछ भी भोजन खाए तो खुजली होती है, लेकिन वो अब नहीं है। उनका वेट भी लॉस हो चुका है, उसका कफ जो खाने के बाद कफ निकलता था वो भी बंद हो चुका है। और जनरली वो अभी बात बताई कि ब्लड प्रेशर का भी जो प्रॉब्लम था, हाल ही में ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुका है। बहुत बढ़िया जी। तो आज हमने काफ़ी सारी बातें की और स्वास्थ्य संबंधी आप सभी लोग हमें YouTube के माध्यम से हमारे साथ जुड़े रहिए। कोई भी प्रश्न है तो उनका भी हम क्वेरी सोल्व करेंगे वीडियो के माध्यम से या फ़ोन कॉलिंग से। तो आप बेझिझक एनडीएस में जुड़कर खुद स्वस्थ होइए, अपना परिवार को स्वस्थ करें और ऐसे करके हमारा पूरा राष्ट्र स्वस्थ रहे, तंदुरुस्त रहे और हम प्रगति के मार्ग के ऊपर चलते चले। और फिर से अभी हमें इजाज़त दीजिए, अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे ऐसी ही कुछ स्वास्थ्य संबंधी बातों को लेकर, आपके काम की बातों को लेकर। तब तक अनुमति दीजिए। थैंक यू वेरी मच। अपना बनाने का, आँखों में बसाने का, दिल में बिठाने